तो अगर आप खुद ही जीतना नहीं चाहेंगे जिंदगी में, तो जिंदगी फिर आपको जीतने नहीं देगी। तो अपने अंदर हौसला स्ट्रांग रखिए। और ये सब जो किस्से हैं कि मुझे ऐसा लोग समझते हैं, ऐसा लोग जो समझते हैं वो बेवकूफ है, आप उनकी परवाह मत कीजिए। आप एक बहुत अच्छे सिंगर हैं, अपने ऊपर यकीन रखिए और इस बात पे यकीन रखिए कि आप जीतना डिजर्व करते हैं।